ഹലോ ഗൈസ്, എല്ലാവർക്കും പുതിയ വീഡിയോയിലോട്ട് വീണ്ടും സ്വാഗതം. ഞാൻ ഒരുപാട് ഇടവേളക്ക് ശേഷം വീണ്ടും നമ്മൾ വീഡിയോയിൽ സജീവമാകാൻ പോവാണ്. അപ്പോൾ ആദ്യമായിട്ടാണ് ഒരു ബ്ലോഗ് ചെയ്യുന്നത്. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ പോരായ്മകളൊക്കെ ഉണ്ടാവും. അപ്പോൾ ഞാൻ ഇവിടെ ഉള്ളത് നമ്മൾ റിയാദിലാണുള്ളത്. അപ്പം ഒരു ചെറിയൊരു വർക്കിൻ്റെ ആവശ്യത്തിന് വേണ്ടി പോവാണ്. എൻ്റെ കൂടെ ഒരാളുണ്ട്, എന്താ പാകിസ്ഥാനിയാണ്. ഓനാണ് വീഡിയോ എടുക്കുന്നത്. അപ്പോൾ നമ്മൾ ചെറിയൊരു വർക്കിൻ്റെ ഒരു ആവശ്യത്തിന് വേണ്ടി പോവാണ്. അപ്പോൾ അതിൻ്റെ വിശേഷങ്ങളൊക്കെ വേണ്ടി കാണാം. ഇനി മുതൽ ബ്ലോഗ് ചെയ്യാൻ തന്നെ തീരുമാനിച്ചു. കാരണം നമ്മൾ കുറേ വീഡിയോ ഇട്ട് ഈ മരത്തിനു വേണ്ടി ഉണ്ടാക്കുന്ന പല പല സാധനങ്ങളും, കാറ്, ജീപ്പ്, അങ്ങനെ ബൈക്ക് ഇതൊന്നും റീച്ച് കിട്ടില്ല. അപ്പം ഇനി ബ്ലോഗ് തന്നെ ഇറക്കാനുള്ള പരിപാടിയാണ്. അപ്പം ഇനി റിയാദിലെ പുതിയ പുതിയ വിശേഷങ്ങളൊക്കെ ആയിട്ട് നമ്മൾ വരുന്നതായിരിക്കും. അപ്പോൾ എല്ലാവരും സപ്പോർട്ട് ചെയ്യുക, സഹകരിക്കുക. റിയാദിലുള്ള അവസ്ഥയാണത്, നല്ല തിരക്കാണ്. ഇപ്പം സമയത്ര പന്ത്രണ്ട് മണിയായി, ഇപ്പോഴും നല്ല തിരക്കാണ്. ഇപ്പോൾ റിംഗ് റോഡാണ്. ഈ റിയാദിലുള്ള ഒരവസ്ഥയാണ്. ഇപ്പോൾ നല്ല റഷാണ് ഇപ്പോഴും. അപ്പോൾ നമുക്കിപ്പോൾ ഒരു റൂട്ടിൽ പോകണമെങ്കിൽ ഒരു മണിക്കൂർ എന്തായാലും ഒരു സ്ഥലത്ത് എത്തണമെങ്കിൽ വേണം. നമ്മളിപ്പോൾ ഉള്ളത് റിയാദിലെ റിംഗ് റോഡ് എക്സിറ്റ് 18 നമ്മുടെ വർക്ക് എന്താണെന്ന് വെച്ചാൽ ഫുഡ് ഡെക്കറേഷൻ വർക്കാണ്. ഒരു വർക്ക്ഷോപ്പ് ഉണ്ട്. അപ്പോൾ ഫുഡ് അതിന് സംബന്ധമായിട്ടുള്ള എല്ലാ വർക്കും നമ്മൾ എടുക്കുന്നവരും ഇപ്പോൾ ഒരു സൈറ്റിലേക്ക് പോവുകയാണ്. പെട്രോൾ കമ്പ പെട്രോൾ സ്റ്റേഷൻ. പിന്നിപ്പോ നമ്മളെ റിയാദിലുള്ള അവസ്ഥ ഒരു തണുപ്പിലേക്ക് കടന്നു വരികയാണ്. റിയാദിൽ ഇനി മെട്രോ ഒക്കെ വന്നാൽ ഇതിന് മാറ്റം ഉണ്ടാവും എന്ന് വിചാരിക്കാം അല്ലേ? മെട്രോ ആയതാണ് മുഷ്കിൽ. मैक्सिमम अगर 1,00,000 का मोबाइल है तो 25,000 टैक्स पे करना चाहिए. इंडिया में ऐसा नहीं है? पहले पाकिस्तान में भी ऐसा नहीं था, अभी हो गया है. और मैं नेक्स्ट में मैम 2-3 मोबाइल लेके गया है, पहले नहीं था. अभी ज्यादा दूसरा गली में पक्का जाना चाहिए. हाँ रियाद में कहीं भी कोई आदमी मर गया ना, उसका नमाज जनाजा इसी मस्जिद में होता है. ये मस्जिद में, ये रियाद का सबसे बड़ा वाला मस्जिद है. उधर एक किंग आ गया ना पहले. हाँ, पहले एक किंग मर गया, उसी टाइम इधर से नमाज पढ़ा. ये बहुत अच्छा है, ये ज्यादा अच्छा. एक टाइम में कितने आदमी को नमाज पढ़ाया गया? ये हर नमाज के बाद नमाज जनाजा होता है. हर नमाज के बाद ഏകദേശം ഒരേ സമയം ഒരു 2,000-ലധികം ആൾക്ക് നമസ്കരിക്കാൻ പറ്റുന്ന പള്ളിയാണ്. एक टाइम को 2,000 के ऊपर आदमी का ऐसे ही है. नहीं, मैक्सिमम 2,000 के ऊपर नहीं है. सलाह के बाद मैक्सिमम 10-12 आदमी का ना नमाज जनाजा होता है. एक टाइम को कितने आदमी का नमाज पढ़ता है? हां, नमाज पढ़ सकता है तकरीबन 2,000 से ऊपर पढ़ सकता है. 2,000-2,500 आदमी पढ़ सकता है. हम गए अंदर. हां, हम लोग गया, एक जुमा पढ़ा था बस. ये बहुत बड़ा मस्जिद है, इसमें हज के लिए भी कुरान दाखिल होता है. अपना मस्जिद इधर का काम होता है, उसका फोटोकॉपी डालो, पासपोर्ट का कॉपी डालो, और हज का सीज़न में बाद में वो कुरानदाजी करेगा. जो आदमी होगा इसका कुरानदाजी में निकलेगा ना, उसका फिर उसको हज के लिए भी भेजेंगे. पूरा खर्चा ये उठाएगा. बहुत मस्जिद इधर ऐसे है. ये बड़ा ना, इसका बड़ा नहीं है रियाद. नहीं, इससे बड़ा वाला कोई नहीं. ये रियाज का पूरा बड़ा वाला मस्जिद है. ये वही तो मौला ना है.
मॉल भी बहुत मशहूर है इधर का, सऊदी अरब का। अभी इधर ग्रीन सिटी ज्यादा हो गई है, ग्रीन से ना ज्यादा हो गया, पहले इतना नहीं है, मैं इधर चेंज है से 2030 में इधर रियाद में क्या करेगा ना ये पूरा ग्रीन ग्रीन रियाद। हां वो बोले हैं कि पूरा रियाद को ग्रीन सिटी बनाएगा, पूरा रियाद जितना भी है ना शहर वो ये पूरा ग्रीन करेगा, ग्रीन रियाद है। हां इधर मेट्रो भी दूसरा सारा 2030 में, हां 30 में इसका विजन है, 2030 तक इसका विजन है। അതിൻ്റെ വലിയൊരു വിഷമേറെയാണ്, 2030 ഇവിടെ പച്ചയാക്കി കാണിക്കുന്നുള്ളവർ അവർ 34 വേൾഡ് കപ്പ് ഭീ ഫുട്ബോൾ വേൾഡ് കപ്പ് ആയേഗാ ഇതിൽ സാധാ ഉധർ സാധാ ജബ് ഇതർ ആയേഗാ വോ അച്ഛ ആയേഗാ ഖത്തർ സേ ലേ ദേഖോ ഉസ്മേ ദേഖേഗാ ഗ്രീൻ റിയൽ യേ ദേഖോ ഓ സോറി മൈ ദിഖേ നീ ഹൈ ലേക്കിൻ നെക്സ്റ്റ് മേ ആപ്കോ ദിഖായേഗാ क्योंकि इधर गाड़ी हम स्लो नहीं कर सकते हैं, अगर करेगा तो ग्रामा आएगा, फिर छुड़ता आएगा, छुड़ता हमको मुश्किल होगा। नीचे नीचे इधर आएगा आगे ये कवर सैन अभी रशिया ना देगा नीचे नीचे रुको ना वो नहीं रुक पकड़ा ये इधर रखना चाहिए अभी थोड़ा थोड़ा आएगा ये जगह में थोड़ा रश ज़्यादा है क्यों ना। हाँ ऐसे ही है ये 13 नंबर में वो रेड जैग वो कितने का कुरैश कुरैश रोड कुरैश में जाने का ये जगह है इसलिए इधर रश ज़्यादा है। ये 12-13 के दरमियान ज़्यादा रश होता है ये संभव है चले रियाद एक्सिट 13 कुरैश रोड रोड റൈറ്റിന് പോകണം, അപ്പോൾ അവിടേക്കുള്ള പോണ ആ തിരക്കാണ് ഈ കാണുന്നത്, അപ്പോൾ എക്സിറ്റ് 13 കഴിഞ്ഞാൽ പിന്നെ തിരക്കുണ്ടാവില്ല, उसके बाद में कम आएगा रश। आगे पूरा रोड खाली है, ये देखना अभी हम निकलेंगे इधर से आगे तो रोड खाली मिलेगा, ज्यादा रश नहीं मिलेगा। इसका स्टैंड होना चाहिए वो अच्छा नहीं है और याद रहा टैक्सी ना का विजन है ना ग्रीन पूरा, बस भी मेट्रो भी ग्रीन चला रहा है ये ऐसे ही बड़ा गोविंद रोड़गले रोड़ ने साइडगले मात्र नहीं वंडी टैक्सी बस अरे मेरी मेट्रो எல்லாம் பச்ச கலர் கலர்லேக்க மாத்தான பேர்வடியான அதான் இந்த 2030 லே விஷன் ग्रीन சிட்டி ரியாத் ன்னு அதுன பேர் இப்போ இந்த பேர்வடிகள் தொடங்கி செடிகளൊക്കെ குவிச்சிடணும் आते हैं वर्कर ज्यादातर कंपनी कुछ भी थोड़ा आदमी है। हाँ कंपनी का अपना आदमी थोड़ा होता है वो ज्यादा कुछ कंपनी होती हैं बाहर से आदमी लेके आते हैं जैसे पाकिस्तानी इंडियन बंगाली रेंट पे लेते हैं बाद में फिर रेंट में लेते हैं उसकी वजह से फिर बाद में वापस लेते हैं। हाँ ऐसा बहुत आदमी आता है रेंट पे ज्यादा आता है अभी तो ये सारा सिस्टम ज्यादातर कंपनी रेंट पे आदमी लेते हैं उसको सैलरी के हिसाब से पैसे देते हैं ये फुटबॉल आएगा उसी टाइम से हाँ ये उसी के तहत चालू हो रहा है ऐसे ही अभी स्टेडियम भी नया बनेगा ना उस
उसका भी ज्यादा आएगा। ये पुलिस ने भी रास्ता बंद किया है, ज्यादा बंद है, ये रश भी ज्यादा है। ये कौन सा नंबर है, 11? नहीं अभी 12 है, एग्जिट 12 है। पेट्रोल पंप नहीं है इधर, देखो 11 में देखो क्या कर। മിച്ച സമയത്തും ഹൈ ലെവൽ റഷാണ്, റഷ് ചെയ്യാതെ ബഹുത് ചെയ്യാതെ റഷ്, സിഗ്നൽ മേ ഗാഡി ജ്യാദാ ലംബാ സ ടൈം ഖടാ ഹോ ഗയാ, സിഗ്നൽ കം മേ ഗാ, ഹാ ഉസ്കേ ലിയേ ലേക്കിൻ മാക്സിമം ഹമാരാ ഇത്നാ നസ്ദീക് ജാനേ കേ ലിയേ ഭി 1.5 ഘണ്ട ലഗ് ജാതാ ഹൈ ഓൾ മേ ജ്യാദാ റഷ് ഹൈ। अभी देखो पेट्रोल पंप नहीं मिलेगा तो गाड़ी बंद आएगा, फ्यूल एवरेज कम है। ओके अभी इधर से बाहर जाना चाहिए, इधर मुमकिन आगे है पेट्रोल पंप, इसका गाड़ी क्यों ये गाड़ी खराब नहीं है, वो काम है। अभी ये 11 है ना, ये 11 पे पेट्रोल पंप है, ये देखो 11 नंबर है। और इधर भी थोड़ा हम राइट में निकलेंगे तो पेट्रोल पंप मिलेगा। तो पहले इधर एक काम किया ना, हाँ वो ज्यादा मैं इधर नहीं है, हाँ उसी टाइम आप नहीं है, मैं छुट्टी में आगे जाके एक होटल का काम किया, हाँ वो मालूम है, एक मुंबई आदमी का, हाँ इधर बाइक करो एक्सिट, उधर उधर उसी टाइम आप नहीं, मैं इधर ही था। ये पेट्रोल पंप है एक, नहीं इधर वो नहीं मिलेगा, वो आगे वाला मिलेगा मुल्क इधर ही बड़ा इधर पेट्रोल पंप दोसा कट्टो रे, हाँ मुंबई वही नहीं उठा रही। नेक्स्ट पंप मिलेगा कि नहीं मिलेगा? मिलेगा ना, वो आगे थोड़ा हाइट जा जा सकते हैं। हाँ इसमें तो टच करो तो देख, हाँ अभी ऐसा ऐसा मालूम आएगा ना, मुझे मालूम नहीं पहले, कुछ नहीं पहले फिर चाहे थोड़ा थोड़ा मालूम, अभी ज़्यादा मालूम नहीं। मैं फर्स्ट टाइम मैं पकड़े ना कैमरा तुमका, अभी तुमको तो पूरा मालूम है, मुझे नहीं मालूम है, इसमें बहुत सिस्टम है, हाँ बहुत सिस्टम है इसमें। ये गाइस इधर से गाड़ी लेगा तो अच्छा है। इधर पेट्रोल पंप आगे, अभी सरदार जी से फ्यूल पंप लिएगा ना अच्छा है, देखो पूरा आ जाएगा, पेट्रोल पंप भी लेके चली गया। देखेंगे पंप में फ्यूल है नहीं है, कितने का डालेंगे वो उसमें नहीं बोलेगा। ये प्राइस ज़्यादा बोलेगा मुश्किल है। ओके भाई साहब 20 का 91 डाल रहे हैं ये भाई हमारा, एक ब्लॉगर में डाल कर हाँ ब्लॉगर में ब्लॉग में। अभी कितना पेट्रोल वाले अत्र कितना अल दो 2:33 പെട്രോളിൻ്റെ വില. അപ്പോൾ നമ്മൾ വീഡിയോ എടുത്ത മഹാനാണത് പാകിസ്ഥാൻ സർ मैं पाकिस्तान लाहौर से है, ठीक है ये मेरा फ्रेंड है, बहुत अच्छा वाला कारपेंटर है, हाँ कारपेंटर, हम साथ में मिलकर काम करते हैं, हमारा काम करना आदमी है, ये हमारा मुदीर है मालूम है। ओके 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 गाइस हम लोग पेट्रोल अभी भर रहे हैं, हो गया नहीं, हाँ कैश कैश।
അപ്പോൾ നമ്മളെ നാട്ടിലുള്ള സിസ്റ്റം അല്ല ഇവിടെ. അപ്പോൾ ഇവിടെ ഇവിടെ ഉണ്ടോ? ഇവിടെ പിന്നെ ബെല്ലുണ്ടാവും. ബെല്ല് ബെല്ലടിച്ചിട്ട് ഓലെ അവിടുന്ന് വീട്ടിൽ നിന്ന് തന്നെ തുറന്ന് തരും. നമ്മുടെ ഡോറ് തുറന്നു. ഇതാണ് ഗേറ്റ്, ഇവിടുത്തെ ഗേറ്റ്. देखो ये हमारा इरफान भाई है और ये हमारा सदीक भाई है. नाम भी बताओ. ये आपका नाम क्या है बताओ जरा? आपका नाम क्या है? इरफान. और आपका? मेरा नाम सिद्दीक है. ये हमारा फ्रेंड है. ये बांग्लादेश का हमारा भाई है और ये मेरे गांव का है. ये पाकिस्तान का है. सारा हमारा आदमी है. अभी इशारे पे बस रुके हैं. कितना अच्छा व्यू है. अभी सूरज ही गए. इतना जल्दी गया? टाइम नहीं, उधर से हम देखा ना, इधर ही आ गए. वो हाइट पे हम लोग आ गए ना, उधर हाइट में था. हाँ, रिव्यू तो अच्छा ना आ रहा है, लेकिन अभी खुद ब खुद बन जाएगा तो अच्छा है. उधर रखा मुश्किल है, थोड़ा सुपर ग्लू डाल कर रखा. नहीं जाएगा. और भाई आज काम कैसा गुजरा? आज दिन अच्छा गुजरा? अच्छा है. सदीक को पूछो कैसा गुजरा है. सदीक भाई अच्छा है? माशाल्लाह बहुत अच्छा है. ज्यादा अच्छा हो गया है. अच्छा है. अभी हैप्पी हैप्पी है. सुबह आने का टाइम इतने नींद, अल्लाह अकबर. अच्छा नींद की रात तो नींद ही नहीं आता है भाई. मैं नींद आता मैं आगे के पैर में नींद नहीं किया. तुम तो मुश्किल. नींद क्यों नहीं आता है? अब खाना खाओ, अच्छे से खाना खाओ. नींद क्यों नहीं आता? मेडिसिन ले लो. आप क्या सोच रहे हैं सदीक? कहीं घर की याद तो नहीं आ रही? मैं सोचा शायद वाइफ को याद आता मैं घर जाएगा. नहीं, कल थोड़ा टेंशन था इसलिए. किस चीज़ का टेंशन? एनी प्रॉब्लम? वीक एग्जाम दिया ना. हाँ, उसका रिजल्ट आज दिया. माशाल्लाह. क्या रिजल्ट है? क्या है? फर्स्ट आया है, सेकंड है, थर्ड है? हमारा वहाँ गए थे ऐसे नहीं है. हमारा गाँव का क्या है, पॉइंट होता है. पॉइंट फर्स्ट पोजीशन है ना. 1.2, 1.3, 1.4, 1.5 अभी वाइफ अभी अच्छे नंबरों से पास आ गया. अभी आगे का क्या प्लान है? प्लान कुछ नहीं है. अभी उसका चाय पिलाएगा. नहीं नहीं, अभी आगे तालीम जारी रखी है. तालीम जारी रख रहे हैं. क्या है उसका, उसका ये हॉबी क्या है? क्या चीज वो बनना चाहती है? डॉक्टर है या क्या? क्या डॉक्टर है? डॉक्टर नर्स बनाना. व्हाट आर यू गाइस? रिटर्न तिरछी बिल्डिंग में हुआ है. फोन आ गया यार. ആണ് കിങ്ഡം നമ്മളെ ക്രിസ്ത്യാനോ.